Oh my God! Wow! सो एनीवेज मैंने कब से ऑर्डर किया हुआ था। जो भी किया था वो आज फाइनली घर पे पहुंच चुका है। तो गाइस इस डिब्बे में वो कुछ नहीं मिलता, कोई काम नहीं है। जैसे ना वो आयरन का होता है, लेकिन नहीं, ये प्लास्टिक का है। कुछ ऐसा दिखने वाला है। सो गाइस इससे कुछ ऐसा व्यू मिलने वाला है। आई डोंट नो कितना शेकी एक्सपीरियंस होगा आपका। सो यही है गाइस।